प्यारे बच्चों, सुप्रभात। आज हम वसंत भाग 3 पुस्तक का प्रथम पाठ, जो कि एक कविता है जिसका शीर्षक है ध्वनि, हम उसे पढ़ेंगे आज। इसके कवि हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। प्यारे बच्चों, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हिंदी साहित्य के एक महान कवि हैं। छायावादी कवि और प्रगतिवादी कवि दोनों के रूप में इनकी पहचान है। प्यारे बच्चों, इतना जानना ही काफी है आप लोगों के लिए कि ये छायावादी और प्रगतिवादी कवि रहे हैं। निराला वास्तव में निराले थे, व्यक्तित्व से भी और अपने काव्य से भी। इनकी एक रचना ध्वनि हम पढ़ेंगे, जो आपकी पुस्तक में है। सर्वप्रथम मैं इसका वाचन करता हूँ, आप लोग भी इसी तरह वाचन करेंगे अपने घर पर, बाद में करेंगे। पहले सुन लीजिए। अभी न होगा मेरा अंत, अभी अभी ही तो आया है मेरे वन में मृदुल वसंत, अभी न होगा मेरा अंत। हरे हरे ये पात, डालियां कलियां कोमल गात, मैं ही अपना स्वप्न मृदुल कर फेरूंगा निद्रित कलियों पर, जगा एक प्रत्यूष मनोहर। पुष्प पुष्प से तंद्रालस लालसा खींच लूंगा मैं, अपने नवजीवन का अमृत सहर्ष सींच दूंगा मैं। द्वार दिखा दूंगा फिर उनको, है मेरे वे जहां अनंत, अभी न होगा मेरा अंत, अभी न होगा मेरा अंत। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। इस कविता को आप सस्वर वाचन भी कर सकते हैं बच्चों, इसका सस्वर वाचन भी कर सकते हैं, स्वर दे सकते हैं, जैसे मैं करता हूं। आप इस तरह से करने की कोशिश कीजिएगा। वाचन एक बहुत बड़ी कला है और इस कला को सीखना चाहिए। अभी न होगा मेरा अंत, अभी न होगा मेरा अंत, अभी अभी ही तो आया है मेरे वन में मृदुल वसंत, अभी न होगा मेरा अंत। हरे हरे ये पात, डालियां कलियां कोमल गात, मैं ही अपना स्वप्न मृदुल कर फेरूंगा निद्रित कलियों पर, जगा एक प्रत्यूष मनोहर। पुष्प पुष्प से तंद्रालस लालसा खींच लूंगा मैं, अपने नवजीवन का अमृत सहस सींच दूंगा मैं। द्वार दिखा दूंगा फिर उनको, है मेरे वे जहां अनंत, अभी न होगा मेरा अंत, अभी न होगा मेरा अंत। जो किसी भी कविता का सस्वर वाचन करने से सबसे बड़ा फायदा यह होता है कि उसके कुछ अर्थ स्वयमेव हमारे सामने प्रकट होने लगते हैं, खुल जाते हैं। गाने के गेयता में ही यह प्रभाव है, यह दम है। इसीलिए जो कविता गाई जा सकती है उसे जरूर गाना चाहिए। प्यारे बच्चों, इस कविता को हम लोग आज पढ़ेंगे। इसके कुछ शब्द जो कि कठिन है, आप उनके अर्थ लिख लीजिए। ध्वनि, ध्वनि शब्द का अर्थ है आवाज, अर्थात स्वर। यहां पर ध्वनि प्रतीकात्मक है, अर्थात ध्वनि आवाज है, कवि के मन की आवाज है, उनके उनके अंतरात्मा की आवाज है। इसीलिए इसका नाम ध्वनि रखा है, अंतर्ध्वनि है यह। अंत शब्द का अर्थ है समाप्ति, खात्मा, समाप्त हो जाना, खत्म हो जाना, अंत। वन में मृदुल वसंत, वन का अर्थ जंगल, मृदुल का अर्थ कोमल। वसंत ऋतुराज को कहते हैं, ऋतुओं का राजा है।
पात, पात मतलब पत्ते, पत्तियां, पेड़ों की पत्तियां। डालियां कलियां कोमल गात, गात अर्थात शरीर, उर्दू में इसे बदन कहते हैं। स्वप्न मृदुल कर, स्वप्न मतलब सपना, मृदुल मतलब कोमल, पहले ही बताया गया। कर, कर मतलब हाथ। निद्रित, निद्रित मतलब सोई हुई, अलसाई हुई या नींद में डूबी हुई। निद्रित नींद में डूबी हुई, अलसाई हुई नहीं बच्चों, नींद में डूबी हुई। निद्रित कलियों पर जगा एक प्रत्यूष मनोहर, प्रत्यूष अर्थात सवेरा, भोर भी कह सकते हैं। मनोहर का अर्थ मन को हर लेने वाला अर्थात सुंदर, जो बहुत सुंदर हो उसे मनोहर कहेंगे हम। पुष्प, पुष्प से तंद्रालस, पुष्प यानी फूल, फूल फूल। तंद्रालस नींद से उत्पन्न आलस्य को तंद्रालस कहते हैं। तंद्रा मतलब जम्हाई, जब नींद से जो आलस्य उत्पन्न होता है नींद के समय, उबासी भी लेते हैं लोग, तंद्रा कहते हैं उबासी लेना, जम्हाई लेना। तंद्रालस लालसा खींच लूंगा, लालसा यानी इच्छा। अपने नवजीवन का अमृत सहर्ष चीज, नव मतलब नया, जीवन मतलब जिंदगी, नई जिंदगी। अमृत यानी सुधा, अमीय, अमृत से कहते हैं जिसको पीने से लोग अमर हो जाते हैं। वह एक पेय पदार्थ है जिसको पीने से अमर हो जाता है, मरता नहीं है इंसान, कहते हैं अमृत। सहर्ष यानी खुशी खुशी, हर्ष के साथ। अनंत, अनंत कहते हैं जिसका कोई अंत न हो। तो प्यारे बच्चों, शब्दों का अर्थ आपने जान लिया, आपको शब्दों का अर्थ दिया भी जाएगा, अभी आप अपने कक्षा कार्य की पुस्तिका में जरूर लिख लेंगे। प्यारे बच्चों, अभी न होगा मेरा अंत, इस कविता को हम दूसरे भाग में पढ़ेंगे अभी।